खान सर ने अपने एक लेक्चर में इंडियन मीडिया को रेल दिया। खान सर ने इंडियन मीडिया के बारे में कहा कि इंडियन मीडिया भारत पाकिस्तान विवाद के बीच में हमने जो ऑपरेशन सिंदूर चलाया था उसमें भारत की ओर से एक्शन लिया गया और इंडियन मीडिया ने उसे इस तरह से कवर किया। जी न्यूज ने तो पूरे लाहौर पर ही कब्जा कर लिया, न्यूज 18 ने रावलपिंडी पर कब्जा कर लिया, टीवी9 भारतवर्ष ने कराची और इस्लामाबाद दोनों पर ही कब्जा कर लिया, रिपब्लिक भारत ने तो पूरा पाकिस्तान कवर करके अफगानिस्तान तक को हिला डाला। वेल गाइस, अगर इंडियन मीडिया को बॉर्डर पर भेज दिया जाए तो बिना गोली चलाए पाकिस्तान से लाहौर, रावलपिंडी, कराची सब वापस ले आएंगे और लौटते समय अफगानिस्तान से कबाब भी पैक करा लाएंगे। ऐसे ही नहीं, हमारी इंडियन मीडिया की रैंकिंग 151वीं है। कड़ी मेहनत के दम पर इतना बड़ा अंक आया है।